और ये हम लौंडों को छींकते देख लो, हम आदमियों को। हमारी छींक नहीं होती, हमारा परफॉर्मेंस होता है। देखा कभी किसी अंकल को? हरिओम माता रानी रक्षा करे। क्या परफॉर्मेंस अंकल, आप मुंबई आ रहे हैं। रेमो सर ने स्टैंडिंग ओवेशन दिया अंकल आपको। गीता, आप भी कुछ कहना चाहेंगे आपके इस परफॉर्मेंस पे? गीता माँ फुल सेंटी हो रही है। मैं 20 साल से इस फील्ड में हूँ। मैंने बहुत छींके देखी, कुछ तो मैंने कोरियोग्राफ भी करी है, पर आज पहली बार है जब मेरी आंख में आंसू और मेरे मुंह पे थूक दोनों एक साथ। Your performance has touched me. Literally, ये देखिए आप। Come on, give me a hug, आप गीता के परवाने हैं।